कफ डोज बड़ा हुआ हो तो तुलसी के 10 पत्ते लीजिए, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, कच्ची हल्दी का 1 इंच का टुकड़ा, 5 से 6 दाने काली मिर्च के लेकर इसको अच्छी तरह से कूट लीजिए। इसको 1 गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह से उबालिए। उबल कर जब वह आधा रह जाए तब उसको नीचे उतारकर उसमें स्वाद अनुसार शहद और 1 चम्मच गिलोय का जूस डालिए और इसको चाय की तरह पी लीजिए। इससे कफ डोज शांत हो जाएगा। और इसके साथ यष्टिमधु घनवटी की 1 से 2 गोली दिन में 2 से 3 बार आप चूस सकते हैं।